सो हाय गाइस। सो आज हमने एक ड्रोन ऑर्डर किया था जो कि अभी लेटेस्ट आया है IZI का स्काई ड्रोन। सो फाइनली वो हमारे पास आ चुका है एंड अब हम उसकी अनबॉक्सिंग करने लगे हैं एंड आई शो यू एज वेल। मेरे को तो इसके काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ मिले थे कि काफ़ी अच्छा ड्रोन है बिकॉज इट्स मेड बाय एन इंडियन कंपनी एंड मुझे प्रॉपर इसका रिव्यू मिला था कि इट्स मच बेटर देन द DJI। सो लेट्स गो एंड अनबॉक्स इट। सो ये हमारा ड्रोन हमने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। ये हमें पड़ा 50,000 का। इट्स लाइक 49,999 एंड अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करने लगे हैं। सो फाइनली अनबॉक्सिंग स्टार्ट हो चुकी है। सो अभी हमने इसको पैकिंग से बाहर निकाल लिया। आप इसकी फर्स्ट लुक देख सकते हो। दिस इज़ द बॉक्स ऑफ IZI स्काई फ्लाई लिमिटलेस ड्रोन। इसकी रेंज है 5 किलोमीटर्स। अभी मैं आपको अंदर से भी खोल के दिखाऊंगा। सो लेट्स गो। सो अभी हम ड्रोन को ओपन कर रहे हैं जो कि आप देख सकते हैं। एंड सबसे पहले ये बॉक्स जो कि अंदर से मिला। दिस इज़ द पाउच which we got inside the box and अभी हम इसको ओपन करने लगे हैं। हर हर महादेव। एंड सबसे पहले हमें यहाँ मिलता है IZI का मैनुअल जो कि हम बाद में पढ़ेंगे। देन दिस ब्यूटीफुल बॉक्स, हमें सबसे पहले इसके अंदर मिलता है इसका ब्यूटीफुल सा रिमोट कंट्रोल जो कि आप देख सकते हैं। एंड देन वी हैव 2 ब्यूटीफुल बैटरीज जिसकी कॉन्फ़िगरेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड दिस इज़ द अनदर बैटरी एंड आफ्टर दिस इज़ द चार्जर विच वी गेट फॉर चार्जिंग आवर बैटरीज एंड दिस इज़ अ माउंट। एंड आफ्टर ऑल दिस we get to see our beautiful drone. It's so beautiful जो कि आप देख सकते हैं, especially this neon color. And इसके साथ हमें फिर मिलती है इसकी चार्जिंग केबल्स जो कि मैं यहाँ से भी निकाल रहा हूँ। This is the charging cable which we get with the drone. And there are few extra wings which we get with the drone. And the first look of our drone which you can see, it's so beautiful. So that was all for the unboxing and अपनी next video में हम आप इसको चला के दिखाएंगे and आपको इसका proper review देंगे. Till the time, if you like my video, don't forget to like, comment and subscribe our channel.